एक एक को फाड़ दूंगा, चीर दूंगा, अपनी बाप की औलाद हूं मैं। अच्छा अब बोल। ऐसी क्या चीज है जो बच्चों को डरा रही है? हमें शेर को डरा के दिखा। हैकर बोलते Fast as fuck, boy. मेरे इतने करीब मत आओ, मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। चुप। हम यहाँ के रॉबिन हुड हैं, रॉबिन हुड पांडे। चुप। मैं फंस गया, मैं फंस गया। और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में बहुत ऊंचे, पूरा कोहरा ही कोहरा चारों तरफ। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। लाइक ठोकी दबा के।